माँ चली गई। पिछली सारी बातों को सोच सोचकर उसकी आंखों से आंसुओं की अनवरत धारा बहे जा रही थी। कुछ भी तो न कर सका वो अपनी माँ के लिए। अपराध बोध की भावना उसे अशक्त किए जा रही थी। जलती चिता की तेज उठती लपटों की तरह उसके मन में पश्चाताप की अग्नि धधक धधक कर उसकी आत्मा को झुलसा रही थी और वह खोया था गहन स्मृतियों में। माँ, जिसने बहुत जतन और मशक्कत से पाला था मुझे, खुद अभाव में जीती रही पर मुझे कभी किसी बात की कमी नहीं होने दी। और मैं पढ़ लिख कर बड़ा हुआ तो भाग आया इस शहर में आगे बढ़ने की फिराक में। शायद माँ की दुआओं का ही असर था, ज़्यादा भाग दौड़ नहीं करनी पड़ी और मेरी नौकरी लग गई। फिर क्या था, तरक्की की राह में मैं आगे बढ़ता गया और जो पीछे रह गई थी वो थी माँ। पहले तो 2-4 महीनों में एक बार मिल भी आया करता था, पर धीरे धीरे ये सिलसिला भी बंद हो गया। शहर की आबोहवा में पली बड़ी एक जीवन संगनी भी मिल गई। सो समय पंख लगाकर उड़ने लगा और हम 2 बच्चों के माता पिता भी बन गए। वहाँ बड़ी दूर माँ थी एक आस में कि हम सब उसके पास आएंगे, पर मैं जानता था इसमें न तो पत्नी साथ देगी और न ही बच्चे। सो मैं माँ को ही ले आया अपने साथ। अब मैं निश्चिंत था। मैंने अपना कर्तव्य जो पूरा कर लिया था और फिर अपनी ज़िंदगी की दौड़ में शामिल हो गया। पर माँ, उसे क्या मिला? गांव की खुली आबो हवा को छोड़कर ये छोटा सा कमरा, जिसमें शायद ही कभी कोई आता हो उससे बातें करने। कभी वो कमरे से बाहर निकल भी आती तो देखती सब खोए हैं अपने अपने कामों में, और फिर उसने कमरे से बाहर आना भी बंद कर दिया। कभी किसी ने सोचा ही नहीं कि उनकी भी कुछ ज़रूरतें होंगी। वो क्या चाहती हैं? खाना खाया कि नहीं? दवाइयाँ ख़त्म तो नहीं हो गई? किसी से कोई मतलब नहीं। आज की एडवांस लाइफ में वो फिट नहीं थी। सो उन्हें उनके हाल पर ही छोड़ दिया गया और वो घुटती रही, छटपटाती रही, भरे पूरे परिवार में नितांत अकेली। और फिर एक दिन माँ चली गई। दोनों घुटनों के बीच सिर को झुकाए वह बड़बड़ाते जा रहा था। जिसने छाती से निचोड़कर दूध पिलाया, मैं निकम्मा, कभी उसे एक गिलास पानी न पिला सका। मैं उसके बुढ़ापे का सहारा हूँ, ये एहसास आज तक मैं उसे कभी दिला ही नहीं पाया। मुझे पेट पर सुलाने वाली मेरी माँ को मखमल तो बड़ी दूर की बात है, एक नर्म बिस्तर पर भी न सुला सका। आज वो चली गई छोड़कर सिर्फ अपनी यादें, और पीछे रह गया सिर्फ पछतावा। वो अक्सर अकेले में एक गीत गुनगुनाया करती थी। अचल घेरे काले माँ तिमिर भरे दिन रात, विकल नयन पथ देखती अंधकार उत्पात विरह में नैना तरसे, यादें प्रिय गतिमान नेह बन आंसू बरसे। मैं कभी समझ नहीं पाया कि वो यह गीत किसके लिए गुनगुनाती थी। क्या उस पति के लिए जो उसे छोड़कर कहीं चला गया था? वो भी तब जबकि वो माँ बनने वाली थी, और जिस बच्चे को उसने जन्म दिया वही बेटा उसे कभी समझ ही नहीं पाया। माँ भूखी थी। उसने दबी जबान में खाना मांगा। एक बार खाना मांगकर दोबारा तो कहने की हिम्मत भी नहीं हुई। माँ भूखी ही सो गई, जाने किसके डर से। सुनने वाला भी कौन था? सब तो व्यस्त थे जिंदगी की दौड़ में। आखिर क्यों? मैं उसे सुकून के 2 निवाले भी न खिला सका। शायद इसलिए मैं अपनी नज़रें उस बूढ़ी आंखों से कभी मिला ही नहीं पाया। वो दर्द सहती रही और खटिया पर तिल मिलाती रही, पर मुझे आभास भी न हुआ। जो हर पल जीवन भर ममता के रंग पहनाती रही मुझे, उसे दिवाली पर 2 जोड़ी कपड़े न सिला सका। वो बीमार अशक्त चारपाई पर चिपकी रही। मैं उसका इलाज न करा सका। ज़्यादा खर्च के डर से उसे बड़े अस्पताल भी न ले जा सका। माँ के बेटा कहकर दम तोड़ने के बाद से अब तक सोच रहा हूँ, दवाइयाँ इतनी महंगी भी न थी कि मैं ला न सका। वक्त इतना भी कम नहीं था कि मैं 2 घड़ी उसके पास बैठ न सका। माँ तो माँ होती है, वो कभी कुछ नहीं कहती। उसकी आंखों में सिर्फ और सिर्फ प्यार होता है, और हाथ हमेशा दुआओं के लिए ही उठते देखा है। मैं अभागा कभी उसके दुख दर्द को समझ ही नहीं पाया, या शायद कभी कोशिश ही नहीं की, और समझ पाया तो माँ ही नहीं रही। काश तुम मुझे एक और मौका दे देती माँ।
काश मैं पहले समझ पाता कि तुम्हें खोकर मैं कुछ भी हासिल कर लूँ, पर तुम्हारी कमी कभी नहीं पूरी होगी। मैं अनाथ हो गया माँ, तुम चली गई, कभी न वापस आने के लिए, मुझे जीवन भर का पछतावा देकर। माँ ईश्वर की सबसे शानदार और मजबूत रचना है। माँ प्यार, तपस्या और त्याग की मूरत है। आप अपनी माँ से कितना भी प्यार करें, पर माँ का प्यार 9 महीने ज़्यादा ही होता है। वक्त रहते अपने माता पिता को अपना वक्त दीजिए, उनकी सेवा कीजिए, क्योंकि वक्त निकलने के बाद पीछे सिर्फ पछतावा रह जाता है। दोस्तों, आप लोगों के इस बारे में क्या विचार हैं? अपने विचार कमेंट्स में ज़रूर बताइए। अगर कहानी अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अपना खूब सारा ध्यान रखिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।